Namaskar, my name is Harsh Inder Lumba. I'm an intuitive impressionist painter. I'm very happy to announce that I'm going to be a part of a very interesting project called Yaade. This is about how we used to write letters in old times and how we used to express ourselves in words. So this project is a brainchild of Team Utsav. Thank you so much for having me on your platform. And soon we're going to come up with this beautiful exhibition. And here's my work called Lovers. So this is my work. Looking forward to see you soon at the gallery. नमस्कार दोस्तों, मैं शांतनु कोलकाता से। मैं भी उत्सव आर्ट ग्रुप का ही एक मेंबर हूँ। और सबसे पहले तो रितु जी का आभार कि उन्होंने मुझे मौका दिया और मुझे ये इस यादें इवेंट में पार्टिसिपेट करने का अवसर मिल गया। बहुत ही शानदार ये इवेंट है। इस इवेंट में पोस्ट कार्ड पे छोटी छोटी आर्ट्स या ड्राॅइंग डिजिटली या फिजिकली कैसे भी आप बनाइए, मैंने भी एक आर्ट लेकर पार्टिसिपेट किया है। बहुत मजा आया इस पोस्ट कार्ड पे, छोटे से पोस्ट कार्ड पे एक सुंदर सा आर्ट बनाने में। इस इवेंट का मेन उद्देश्य जो है वो रितु जी का यही है कि इस तरह से इनलाइन लेटर्स, पोस्ट कार्ड हमारे ज़िंदगी से इनका अस्तित्व मिट गया है, खो चुका है आज, तो उस चीज़ को फिर से जगाना, उसको उत्साह देना, उसको उजागर करना। डिजिटल युग में हो सकता है इसका कोई मायने नहीं रहता, लेकिन कहीं ना कहीं हम लोगों का एक जो फिजिकल टच है, पर्सनल टच था, खत्म हो चुका है। खैर जो भी हो, आप लोग सभी लोग इस इवेंट में पार्टिसिपेट कीजिए, इसमें योगदान दीजिए, रितु जी के साथ रहिए। मुझे यकीन है ये इवेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। धन्यवाद। Hello everyone, my name is Basudha Bhattacharya and I'm from Bangalore. I'm extremely glad to be part of the Utsav Art Competition, where I'm also a participant there. And about my art journey, I have been painting since my childhood. I've been part of a couple of exhibitions, most importantly Lalit Kala Art Academy. And when I'm here in Bangalore, after a long break, I have restarted my passion, and I'm basically a self-taught artist who focuses on Indian tribal art forms and also tries to enhance the rich culture which is alive in our Indian art. So thank you so much once again, Utsav, for giving this opportunity. I hope I should reach greater heights in the near future. नमस्कार, मैं हूँ रिचा अग्रवाल। मैं एक विजुअल आर्टिस्ट हूँ और मैं न्यू दिल्ली में रहती हूँ। मैं यूजुअली चारकोल्स और ऑयल्स में काम करना पसंद करती हूँ और मेरा स्टाइल है सेमी रियलिस्टिक, और मैं कुछ टाइम से वाइल्ड लाइफ पर काम कर रही हूँ। उत्सव आर्ट एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इवेंट लेकर आया है। दैट इवेंट इज़ कॉल्ड यादें एंड आई एम सो हैप्पी आई एम पार्टिसिपेटिंग इन इट। एंड दैट इवेंट इज़ गोइंग टू बी हेल्ड इन इंडियन हैबिटेट सेंटर बिटवीन 27th to 31st August। तो प्लीज़ एक्सेप्ट दिस एज अ पर्सनल इन्विटेशन। सी यू ऑल देयर। थैंक यू। Previously, I was a yoga teacher in Chennai, and since last 10 years, I have moved to my passion of painting. I have participated in more than 50 national
group shows all over India. Done 6 solo exhibitions in different places in India, including Halifax, New Delhi. I have also received many awards, which includes 3 from Spandan National Excellence Award, Agnipath Kala Shiromani, Agnipath Kala Ratna. I'm also happy to be one of the participants of 2 Guinness Book World Record events online under the guide Red Art in. Looking forward to the new venture exhibition in New Delhi at India Habitat Center. Looking forward to seeing you all. Best wishes. Thank you. Namaste friends, I am Ramkrishna Agrawal. I am an artist from Noida, Uttar Pradesh, India. Painting is biggest passion since I was a child, and around 30 years back I tried to establish myself as a painter, as an artist. But time has brought me in fashion trade. But now, from last a few years, I have tried to establish myself as a self-taught painter, and I am doing my best in the field of art. Now I feel I am in a free world in the field of creativity and developing my own fusion art, mixing different ideas and concepts with the folk and tribal arts of India. Thank you so much. Hi, I am Zian Viswas and I'm a 12-year-old studying in grade 7 of Genesis Global School. One thing I wanted to share is that art has been a part of me since I was 3, but as I grew, I finally got to understand how I can express myself through art. Now, after learning so many different techniques and ways and modes of artwork, I finally found myself in art. Not only in the field of art, I found myself in various approaches and I finally dug deeper to find who I am. Art has helped me realize and understand who I actually am. So, drawing has helped me develop an understanding of how to express my emotions through various techniques. Thank you. Shri Mishra from Noida. I worked as a teacher. Nowadays I am taking drawing classes for children. I am creative and calm person and I am enjoying painting and drawing. That's all about me. Thank you. Sabhiko namaskar. Mera naam Virendra Kumar hai. और मैं पटना आर्ट कॉलेज से पास आउट हूँ। 97 में मैंने बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स की डिग्री ली। अभी मैं विगत कई वर्षों से दिल्ली में रहता हूँ। नीतू जी ने ये जो उत्सव उनका जो रूप है उसके द्वारा एक खूबसूरत चित्रकला प्रदर्शनी का उन्होंने आयोजन किया है, जिसमें कि मुझे बहुत अच्छा लगा और कि ये पोस्ट कार्ड पर पेंटिंग करने वाली बात थी। जब मैंने देखा इसका टाइटल याद है तो मुझे पुराने ज़माने के पोस्ट कार्ड जो होते हैं, जो कि हम पहले इतना मैंने कि साधन नहीं था, मोबाइल नहीं होते थे,
लैपटॉप नहीं होते थे, टेलीविज़न नहीं होते थे, तब पोस्ट कार्ड से हम लोग किसी को अपना संदेश देते थे। इन्होंने उस पुरानी परंपरा को फिर से याद के रूप में इन्होंने लाया है। तो इस इवेंट के लिए मेरी ढेर सारी शुभकामनाएँ। मुझे बहुत हंसी आ रही है और बहुत खुशी हो रही है कि इन्होंने हमारे पोस्ट कार्ड को फिर से हमारे समाज के बीच में एक बार याद के रूप में लाने की इन्होंने जोरदार कोशिश की है। और इनको इस इवेंट के लिए कि इस इवेंट की सफलता के लिए हम इनको ढेर सारी शुभकामनाएँ दे रहे हैं। धन्यवाद। Myself, Mousumi Bhattacharya, spent my childhood in a small town meandered by two rivers and drenched with greens, named Jalpaiguri in West Bengal, created a colorful canvas of its own. I started my colorful journey from my tender age under the guidance of my art teacher, late Bibhash Roy, who helped to build my foundation. Thereafter, I did my diploma from NIFA and currently pursuing MA in painting from Venkateshwara University. I love to share my shades of creativity with young minds. I am very happy to showcase my artwork on postcards in this exhibition Yaadi, curated by Utsav from 27th August in Indian Habitat Center. This event is a deja vu for me. Nostalgic feeling coupled with childhood memories fueled my creative thinking. My heartfelt thanks to Ritu Saxena, Monish Gola and Aryan for arranging such a unique exhibition. Thank you. Namaskar. मेरा नाम झरना पंडित है। कला संसार का हिस्सा होना मुझे गर्व का एहसास कराता है। पेंटिंग पर काम करना जब मैंने प्रारंभ किया तो महसूस हुआ इसमें बड़ी मेहनत लगती है। मैंने भी संघर्ष करना शुरू किया। इसमें वास्तविक इमेजेस, रंगों का चयन, सम्मिश्रण आदि समस्याओं का सामना करना पड़ा। समस्याएं बड़ी महत्वपूर्ण होती हैं। यात्रा शुरू हो जाने पर पेंटिंग में किए जाने वाले प्रयोगों की और प्रयोगों की विभिन्न तकनीकों का इस्तेमाल शुरू हुआ तो गलतियाँ भी शुरू हुई। इन गलतियों ने मुझे गुरु बनकर संवारा भी और निखारा भी। गलतियों से सीखने में बड़ी महत्व होता है। इनकी सहायता से कला में निखार आता है। पेंटिंग मेरा प्रिय विषय है। मैं इसे अपना शौक मानती हूँ। इसकी सहायता से मुझे मानसिक शांति, संतुष्टि और तृप्ति मिलती है। मेरे भीतर की रचनात्मकता और भावों को बाहर निकालने में मदद करती है। पेंटिंग करने के अलग अलग माध्यम हैं, ऑयल, एक्रेलिक, वाटर कलर, पेंसिल शेडिंग, ये मुझे करने में बड़ा मज़ा आता है। भगवान अद्भुत हैं। अद्भुत भाषा का नाम कला है। हम जो कहते हैं, सोचते हैं, सुनते हैं, सीखते हैं, देखते हैं, गाजते हैं, नाचते हैं, स्वप्न देखते हैं, कल और नए कल को पट पे उतारने का नाम ही तो कला है। कला में मैं बसती हूँ, कला मुझ में बसती है। कला को देवदत्त को महसूस कराने का वर्गीकरण कुछ भी हो, चित्रण का वर्गीकरण कुछ भी हो, रेखाओं की साधना ही तो होती है। रेखाओं की साधना से ही धूलि निकलती है। मेरी मूल मानसिकता धूलि आर्ट से जुड़ी है। यह पेंटिंग सुंदर सुस्पष्ट लाइनों से निकलती है। नारी सौंदर्य के चित्रण करने वाली कला में अपनी विशेषता है। बड़ी बड़ी तिरछी आँखों से झलकता नारी के भीतर प्रेम की प्राकृति अभिव्यक्ति बहुत अद्भुत होती है। घंटों ध्यानपूर्वक निर्वाह से ही इसकी सफलता सामने आती है। यही धूलि कला की विशेषता है। 2 वर्ष पूर्व अपने गुरु श्री शाहजी सर, जो धूलि आर्टिस्ट हैं, उनसे परिचय हुआ। शाहजी सर मेरे गुरु, मेरी प्रेरणा। अपने गुरु को धन्यवाद जितना भी करूं कम है। शाहजी सर ने मुझे इस अद्भुत कला का परिचय दिया, ज्ञान दिया, जिससे मेरी जीवन धारा बदल गई। मैं अपने स्कूल की प्रिंसिपल श्री उषा कुमारी मैम और रेनू मैम का भी बहुत बहुत आभार प्रकट करना चाहती हूँ। उन्होंने मेरी कला की क्षमता को पहचाना और उसे बेकार रोक दिया। हृदय से आभार प्रकट
करती हूँ। अपने पिता का भी आभार प्रकट करती हूँ जिन्होंने हर कदम पर मुझे सहयोग दिया। अब मैं पूर्णतः कला में जी रही हूँ और जीना चाहती हूँ। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, मैं रेखा परिहार आपको थोड़ा सा अपने बारे में बताती हूँ कि मैं क्या करती हूँ, क्योंकि बहुत लोग अभी मुझे नहीं जानते क्योंकि मैं अभी नई हूँ इस फील्ड में। मैं यूजुअली क्ले में काम करती हूँ और अभी ही जस्ट मैं उत्सव से जुड़ी हूँ। 2017 से मैंने बैकअप किया है, शादी से पहले करती थी, अभी वापस 2017 से मैंने स्टार्ट किया है। और मेरा सबसे पहला इवेंट जो था वो रितु मैम के साथ ही था कलाविथी में, और अब मैंने इनके साथ फिर से पार्टिसिपेट किया है जो कि आपको सभी को पता है यादें इवेंट, जो कि एक बेहतरीन इवेंट है। उसी सबको मद्देनज़र रखते हुए ये थीम है। अब आज के टाइम में हम इन चीज़ों से दूर हो चुके हैं तो फिर से अपनी यादों को ताज़ा करेंगे हम इस इवेंट के द्वारा। सब आर्टिस्ट अपनी बहुत अच्छी अच्छी कलाकृतियाँ पेश करेंगे तो उसमें से मेरी भी है। तो आप लोगों को मैं इस वीडियो के माध्यम से इनवाइट करती हूँ, पर्सनली इनविटेशन आप इसको मेरा मानिएगा, और आप ज़रूर ज़रूर इस इवेंट में समय निकाल के आइएगा, जिसका जो कि 27 अगस्त से 31 अगस्त तक इंडियन हैबिटेट सेंटर न्यू दिल्ली में है। तो आशा करती हूँ आप सब लोग सभी आएंगे और सभी आर्टिस्ट का उत्साह बढ़ाएंगे। धन्यवाद। नमस्कार, मैं मुंबई से कुसुम परमार बोल रही हूँ। मैंने मुंबई के एसएनडीटी कॉलेज में पेंटिंग में एमए की डिग्री प्राप्त की हुई है। मैं रियलिस्टिक, एब्स्ट्रैक्ट और इंडियन फोक आर्ट में काम करती हूँ। मेरे मनपसंद मीडिया है एक्रिलिक, स्प्रे पेंट और मिक्स मीडिया। अब तक मैंने मुंबई, दिल्ली, नागपुर और इंडोनेशिया के सोलो और ग्रुप शो में भाग लिया हुआ है। मुंबई, नागपुर और राजस्थान के कुछ कॉलेजों में वर्कशॉप किए हैं जो स्टूडेंट और आर्टिस्ट के लिए थे। महाराष्ट्र के विलेज ऑफ बुक्स, इस जगह पे मैंने लगभग 150 से 200 आर्टिस्ट के साथ मिलकर वॉल पेंटिंग का बहुत ही अच्छा अनुभव लिया जो मेरे लिए यादगार था। माउंट आबू में हमने 500 आर्टिस्ट के साथ एक कैंप में भाग लिया था जो भी मेरे लिए बहुत यादगार रहा। आज मैंने यादें नाम के इस में भाग लिया है और उसमें मैंने इंडियन फोक आर्ट दिखाने का कोशिश की है। धन्यवाद। की जर्नी करीब 7 साल पहले स्टार्ट की थी जब मेरे दोनों बच्चे सेटल हो गए और खाली टाइम का यूज़ करने के लिए मैंने अपने आप को आर्ट की लाइन में झोंक दिया। सबसे पहले मैंने वारली आर्ट करना स्टार्ट किया। मैं पहले एक वाइट शीट लाई, ब्लैक कलर लाई और एक ब्रश लाई। इसी तरह से फिर मैं ब्लैक शीट, वाइट कलर और एक ब्रश लाई। उसके बाद मैंने करते करते फिर मैंने अपना रियलिस्टिक आर्ट में काम करना शुरू किया और उसके बाद में आप मेरी जर्नी ये देख सकते हैं। ये मेरा आर्ट वर्क आप शायद मेरे स्टूडियो में देख रहे होंगे और मेरी ये पेंटिंग यादें एक एग्जीबिशन होगी ओपन पाम में, वहाँ पर एग्जीबिट होगी। सो थैंक यू सो मच फ्रेंड्स।
everyone, I am Amir Chauhan from Gurugram, Haryana. I am known as a Microtool Sculpture Crafting Artist. Now I am studying in 12th grade in Surat School Sector 75. I am also doing some mythological portrait and cultural artworks. I am also done many online and offline art exhibitions. Now I am researching some mythological and historical fact about Indian history. I am also happy to doing some another activities like poetry and musical things, etc. Thank you. वो नॉर्मल टाइप पेंटिंग में मेरे हाथ ज़रा शेक करता था, और अब कि मैं मॉडर्न पेंटिंग करता हूँ तो अब वैसा कुछ नहीं. और वैसे भी मॉडर्न पेंटिंग मेरी मस्जिदी करनी थी. वैसे भी मॉडर्न पेंटिंग मुझे भी अच्छा लगता है, इसलिए मैं करता हूँ. आप सभी को डॉक्टर कविता का प्यार भरा नमस्कार. मैंने संगीत गायन में पीएचडी की है. मुझे गायन नृत्य के अलावा कला में विशेष रुचि है. बचपन से अपनी मम्मी को चित्रकला करते हुए देखकर ही मुझे इसमें रुचि उत्पन्न हो गई. पिछले 6 वर्षों से प्रोफेशनली मैं इस क्षेत्र में सक्रिय हूँ. मैं एक सेल्फ टॉट आर्टिस्ट हूँ. मैं भारतीय लोक चित्रकलाएँ जैसे कि मधुबनी, गोदना, वर्ली, केरला म्यूरल, गोंड, कलमकारी आदि बनाती हूँ. देश विदेश के विभिन्न मंचों पर मुझे अपनी कला को प्रदर्शित करने का सौभाग्य मिला है. ऋतु जी के इस अनूठे प्रयास यादें का हिस्सा बनकर मुझे बहुत ही प्रसन्नता हो रही है. ऋतु जी को और मेरे सभी सह प्रतिभागियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं. Hello everyone, I am Nishi Tandon. I am a PGT Fine Art teacher in the Samarth School, east of Loni Road, but I am a professional artist also. So, first of all, thank you to Ritu ma'am, they giving the opportunity for the postcard exhibition, and other persons also thanks to you. I have done the Fine Art Sports, Delhi College of Art. Then, second thing, my strength is my passion. मतलब काम करना मुझे बहुत अच्छा लगता है, अपना एक जुनून है. देन फर्स्ट नाउ सेकंड कम टू द माय पोस्ट कार्ड ड्राइंग आई हैव इंक्लूडेड द साउथ अफ्रीका करेंसी. साउथ अफ्रीका करेंसी दे गिव द पॉजिटिविटी इन योर होम, से दे ओल्ड मनी इंक्लूडेड टू मेनी पॉजिटिविटी एंड वास्तुकला ऑल्सो इंक्लूडेड फॉर दिस करेंसी. थैंक यू.